عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا، جس کے آس پاس ہم نے برکت دے رکھی ہے، اس لیے کہ ہم اسے اپنی قدرت کے بعض نمونے دکھائیں. یقیناً اللہ تعالیٰ ہی خوب سننے دیکھنے والا ہے. معزز حاضرین، آج ہم نے تراویح میں سورۃ النحل ختم کیے اور سورۃ الاسراء الحمدللہ یہ بھی مکمل ہو گیا. سورۃ الکہف چونکہ جمعہ کا وقت مغرب کے بعد شروع ہو گیا آج سے، اب کل جمعہ کی شام یعنی ہفتے کی شام ہے دراصل چاند کی تاریخ کے حساب سے، تو کل ہمیں سورۃ الکہف ملے گا باذن اللہ تعالیٰ. میں نے آپ کے سامنے سورۃ الاسراء کی پہلی آیت پڑھی اور اس کا ترجمہ کیا. سورۃ الاسراء، اسراء وہ معراج، یہ دراصل دو حصے ہیں، واقعہ ایک ہے، حصے دو ہیں اس کے. اس کے تعلق سے کافی طویل گفتگو، بہت لمبی بحثیں ہیں، اس پر انشاءاللہ ہم دو تین پہلو پر بات کریں گے بس. نمبر ایک، اس کا معنی اور اس کی تاریخ، پھر اس کی حکمتوں کے تعلق سے گفتگو کریں گے انشاءاللہ. تو میں نے کہا یہ دو حصوں پر مشتمل ہے، ایک اسراء اور دوسرا معراج. اسراء کے معنی کیا ہیں عربی زبان میں؟ اسرا یسری اسراء، اس کے معنی ہوتے ہیں رات رات چلنا، رات کو چلنا یا رات کے وقت میں چلنا، یہ اسراء. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد الحرام سے فرشتے آئے اور سینا چیرے، اس کے بعد پھر زمزم سے دھویا گیا، پھر کلوز کیا گیا، پھر اس کے بعد براق میں بٹھا کر جبرائیل مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک لے گئے. یہ واقعہ پورے رات رات ہی ہوا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ پورا واقعہ سنا رہے ہیں، آپ محسوس کر رہے تھے پورے واقعے کو. تو یہ ہو گیا اسراء، کہاں سے؟ مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک، یہ اسراء. معراج، عراجہ یا عروج عروجن، اس کے معنی ہوتے ہیں اوپر چڑھنا، بلندی پر چڑھنا. تو معراج کو معراج اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کے ساتھ مسجد الحرام سے ساتویں آسمان تک گئے. کہاں تک گئے؟ مسجد الحرام سے ساتویں آسمان تک گئے، اور نبیوں سے آپ کی ملاقات ہوئی، فرشتوں کو آپ نے دیکھا وغیرہ وغیرہ، اور اللہ تعالیٰ کو بھی آپ نے دیکھا. اللہ کو بھی آپ نے دیکھا نہیں دیکھا، یہ الگ مسئلہ ہے، اس پہ اگر اس کے لیے ایک الگ وقت چاہیے اس پہ گفتگو کرنے کے لیے. تو یہ ہو گئے اس کے معنی اسراء اور معراج. دوسری چیز، یہ واقعہ کب پیش آیا؟ اس میں سیرت نگاروں میں بہت زیادہ اختلاف ہے اس سلسلے میں. کچھ کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو، تقریباً صاحب کتاب، کون سی کتاب؟ الرحیق المختوم،
सफ़ीउर रहमान मुबारकपुरी रहिमहुल्लाहु अलैह, इन्होंने 12 रबीउल अव्वल को साबित किया है कई नाहिये से, तारीखी पहलू से। तो बिल इत्तेफाक सीरत निगारों में कोई भी एक महीना एक तारीख तय नहीं है, किसकी? इसरा और मेराज की। कोई भी एक तारीख तय नहीं है। हमारे मुसलमान कई भाई कहते हैं कि माह रजब में हुई, इसलिए 27 रजब को हुई, इसीलिए जो है रजब के दिन उस रात को रोज़ा रखते हैं, उस दिन रोज़ा रखते हैं, रात में क़ियाम करते हैं और तरह तरह की बिदआत करते हैं। जबकि ये बात इत्तिफाक है सीरत निगारों में कि रजब में तो नहीं हुआ। सीरत निगारों में ये इत्तिफाक है कि माह रजब में तो नहीं हुआ, बल्कि ये रबीउल अव्वल में हुआ। तो बहरहाल इत्तिफाक किस में है सीरत निगारों में कि हिजरत से एक साल पहले हुआ, बस ये इत्तिफाक है सबके दरमियान। हिजरत से एक साल पहले हुआ, कौन से महीने में हुआ इसमें इत्तिफाक नहीं है। तीसरी चीज, इसरा और मेराज पर ईमान कैसे लाना है, मतलब क्या मतलब इसरा और मेराज? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस्मानी और रूहानी तौर पर मस्जिदुल हराम से आपको मुकम्मल सातवें आसमान तक ले जाया गया। कैसे? जिस्मानी और रूहानी। खाली रूहानी, अब इसमें कई लोग क्या कहते हैं, रूहानी तौर पर जिस्मानी नहीं हुआ बोलकर इनकार करते हैं, गलत है। बल्कि जिस्मानी और रूहानी, इसकी दलील क्या है? कुरान करीम की आयत में छह, अब जो आयत मैंने पढ़ी ना आपके सामने, सुबहानल्लज़ी, पढ़िए आगे, असरा बेअब्दी, यानी पाक है वो जात जिसने अपने बंदे को रात में ले गया। बेअब्द, अब्द के माने किसको? अब्दुल्ला बोलते नहीं, अब्दुल्ला, अब्दुल रहमान, अब्द के माने क्या? बंदा। बंदे का इतलाक किस पर होता है? बंदे का इतलाक, अब्द का इतलाक जिस्म और रूह दोनों पर होता है। लिहाजा कुरान करीम की आयत से ही साबित हो गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस्मानी और रूहानी तौर पर ले जाया गया। तो इसमें तीन तरह के लोग हैं, कुछ लोग कहते हैं सिर्फ रूहानी, कुछ लोग कहते हैं सिर्फ जिस्मानी, रूह लेकर नहीं ले जाया गया कहकर इनकार करते हैं। बहरहाल कुरान करीम की आयत खुद क्या है, इसका रद्द कह रही, रद्द कर रही है। दूसरी दलील कुरान करीम की इसी आयत में अल्लाह ताला शुरू में क्या इस्तेमाल किया? सुबहाना का। सुबहाना, सुबहाना के माने पाक है वो जात, यानी एक अजब चीज को कहा जाता है ये उम्मन अरबी जबान में। तो जाहिर सी बात है जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस्मानी और रूहानी तौर पर राते रात उतनी दूर तक ले जाके फिर वापस लाया गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये खुद इस बात की दलील है, इसमें ये कलीमा इस्तेमाल करना इस बात की दलील है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस्मानी तौर पर और रूहानी तौर पर कराया गया, वरना सुबहाना कहने की जरूरत नहीं पड़ती थी। बात वाजे हो गई। चलिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसरा और मेराज क्यों कराई गई, इसमें क्या हिकमतें हैं? उलमा इकराम कई हिकमतें जिक्र किए हैं, दलील के रोशनी में इंशाल्लाह मैं आपके सामने पेश करूंगा। पहली चीज इसमें हिकमत जो है, पहली हिकमत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली के तौर पर यह कराया गया। क्या तसल्ली? अगर आप खल्फिया देखेंगे इससे पहले का, तीन हादिसात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में गमगीन हालात, जिसे आमुल हुज़्न कहा जाता है, गमगीन साल। क्या हुआ था? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का इंतकाल। आपके लिए एक सुपर पावर थे, एक पावर थे, ताकत थी, कौन? चचा अबू तालिब, उनका इंतकाल हो गया। जब तक चचा थे किसी ने जानलेवा हमला की जुरअत नहीं की, चचा के जाने के बाद ही जानलेवा हमला आप पर किया गया,
ताइफ वाले पत्थर बरसाए, कैसे? मालूम होता अगर अबू तालिब हैं बोले तो किसी की भी जुर्रत नहीं होती थी पत्थर बरसाने की। हिजरत के वक्त ऐलान किया गया 100 सुर्ख ऊंट देंगे, अबू तालिब अगर होते तो किसी की जुर्रत नहीं होती। इसीलिए जब तक अबू तालिब थे तब तक बार बार मीटिंग कमेटी बार बार जाती थी, देखो तुम्हारे भतीजे को रोक लो फिर हमसे बुरा कोई नहीं होगा। कितने सीरत में अगर देखेंगे तो तकरीबन 4-5 से 7 मरतबा तक भी जिक्र करते हैं सीरत निगार के अबू तालिब के पास जा कर के वार्निंग दे रहे थे। क्यों? क्योंकि अबू तालिब का एक पावर था, तो ये पावर ख़त्म हो गया। दूसरा एक माली पावर थी, कौन? आपकी बीवी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा। क्योंकि सीरत में ये मुख्तलफ ही मसला है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाए जाने तक तिजारत किए, इत्तेफाक है 40 साल तक आपने क्या किया? तिजारत की। पहले बकरियां चराई, फिर आपने तिजारत की। नबी बनाने के बाद क्या आपने तिजारत की या नहीं की? मदीना जाने के बाद तो नहीं किया, इसमें भी इत्तेफाक है। अब इख्तिलाफ किस में है? ये जो 13 साल का वक्फा है नबी बनाने के बाद से लेकर के हिजरत तक, क्या आपने तिजारत की नहीं की, एक मुख्तलफ ही मसला। उसमें भी साहिब किताब अर-रहीकुल मख्तूम इस्तदलाल किए हैं, वाज़ह किए हैं कि आपने नहीं किया। तो माली पावर कौन थे? दावत के लिए जाहिर सी बात है माल लगता था, तो एक तरफ से अबू बकर रजी अल्लाह तआला और दूसरा जो है माई खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा, एक माली पावर था। माली पावर थी किसके लिए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। इनकी भी वफात हो गई। तीसरा जो अलमनाक वाकया हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ही दूर अंदेशी के साथ जब देखा कि मक्के के सरदारान इस्लाम कबूल करने से पीछे हट रहे हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ का रुख किया। इसमें भी बड़ी बड़ी दूर अंदेशी थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, क्योंकि मक्के के बराबर खड़े होने के लिए, फेस करने के लिए ताकत थी तो एक ही ताकत थी, वो ताइफ। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान करीम में ये दो ताकतों का, दो कबीलों का जिक्र किया है, एक पावर मक्का अहले मक्का और दूसरा पावर ताइफ। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लम की दूरअंदेशी और हुस्ने सियासत देखिए कि अल्लाह के रसूल सल्लम ताइफ गए क्योंकि मक्के के खिलाफ एक ताकत बना सकें। तो बहरहाल जवाबन क्या हुआ अल्लाह के रसूल सल्लम के साथ सलूक? पत्थर बरसाए गए, आप लहूलहान हो गए, लहूलहान होकर के जूतों में खून जम गया। फरिश्ता आया ताइफ के पहाड़ों का, आकर के क्या कहा कि सिर्फ आप हुकुम दें, इस पूरी बस्ती को कुचेल देंगे हम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये नहीं तो इनके बाद आने वाली नस्ल ईमान लाएगी, और हुआ वैसे ही। फतेह मक्का के बाद जंग ताइफ हुई, लोग जो है इस्लाम कबूल किए। तो उसके बाद ये जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो सदमे गुजरे, चचा की वफ़ात, बीवी की वफ़ात, ताइफ का अलमनाक वाकिया, तो अल्लाह ताला जो है एक तसल्ली के तौर पर अपने बंदे को सातवें आसमान पर बुलाए। अल्लाहु अकबर। एक तसल्ली, एक दिल की मजबूती, एक इत्कान के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसरा व मेराज कराई गई। ये पहली हिकमत है। दूसरी हिकमत इसमें यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के से मशरिक़ से मगरिब की तरफ, मस्जिद अक्सा मगरिब, मशरिक़ से मगरिब की तरफ इसरा कराया गया। ये इस बात की दलील है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत ख़ास किसी कौम के लिए नहीं है बल्कि आम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत ता क़यामत है। तीसरी हिकमत, पूरे अंबिया की इमामत की, ये इस बात की दलील है कि अब तक जितने भी अदियान हैं सब मनसूख हैं, ता क़यामत बाकी रहने वाला एक ही दीन, मुकम्मल दीन, वो रहेगा इस्लाम। चौथी हिकमत, ये कुरान करीम की आयत से ही मालूम होती है। आप देखें, मैंने पढ़ी आपके सामने आयत, तर्जुमा पढ़ा फिर पढ़ता हूँ। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रात ही रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया, जिसके आसपास हमने बरकतें दे रखी थी, इसलिए कि हम उसे अपनी कुदरत के बाज़ नमूने दिखाएं। यकीनन अल्लाह ताला ही खूब सुनने देखने वाला है।
ये आयत के बाद फौरी तौर पर अल्लाह ताला ने क्या जिक्र किया, वलकद आतैना मूसा किताब वजअलना हुदल लिबनी इसराइल, और हमने मूसा को किताब दी और उसे बनी इसराइल के लिए हिदायत बना दिया। कुछ तो भी कनेक्शन लग रहा है ये आयत का, कुछ तो भी कनेक्शन लग रहा है। बज़ाहिर ये टॉपिक अलग है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इसरा कराई, मेराज कराई, उसके बाद की आयत में मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आ रहा है। कनेक्शन इसमें यह है कि अब तक यहूदियों को जो फख्र था कि हम अहले किताब हैं, यहूदी होना काफ़ी है जन्नत में जाने के लिए, और मक्का और मदीने के अंदर देखिए आप औस और खजरज जो है किसके पास रुख होते थे अपने फ़िक़ी मसलों में, यहूदियों के पास रुख करते थे, यहूदियों के पास जाकर के अपने फ़िक़ी मसले हल करते थे, अपने घरेलू मसाइल, अपने फ़िक़ी मसाइल, क्योंकि इनके पास किताब नहीं थी, ये समझते थे कि इनके पास आसमानी किताब है। तो ये इसरा और मेराज करा के अल्लाह ताला ने ये साबित कर दिया कि अब यहां पर यहूदियों की सल्तनत खत्म, अब यहां से मुसलमानों की सल्तनत और इस्लाम की सल्तनत होगी। यही गालिब है, यही तो दुश्मनी है। ये इसमें नहीं बल्कि तौरात में भी जिक्र कर दिया अल्लाह ताला कि इसके बाद जो मोहम्मद उस समय से वो लोग मुंतजर हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उस समय से इस्लाम के दुश्मन हैं लोग। कुरान करीम की आयत ही है, कुरान करीम में है कि ये तुम्हारे कट्टर दुश्मन है यहूदी क्या है, तुम्हारे कट्टर दुश्मन है, मुसलमानों के कट्टर दुश्मन है। तो बहरहाल इसकी हिकमतों में से एक हिकमत ये भी है, और आखिरी एक हिकमत, इसके अलावा भी बेशुमार हैं, नमाज की अहमियत को उजागर करने के लिए। देखिए अल्लाह ताला जितने भी अहकाम नाजिल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कहाँ नाजिल किया, जिब्रील को भेज करके नाजिल किया, ये ज़कात, ये हज, ये रोज़ा, ये कुरान की तिलावत वगैरह वगैरह वगैरह, नमाज के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर बुला करके नमाज का तोहफा दिया। वला युबद्दलुल क़ौलु लदैया, इससे क्या मालूम होती है, नमाज की अहमियत मालूम होती है। नमाज अरकान इस्लाम में कलीमा पढ़ने के बाद, इस्लाम में दाखिल होने के बाद सबसे पहला और अहम अमल क्या है, नमाज है। तो बहरहाल ये बाज़ हिकमतें मैं आपके सामने रखी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही मायने में कुरान और सुन्नत को समझने की और सीरत रसूल को समझने की पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे इबादत नमाज़ें, हमारा क़ियाम रुकू सुजूद कबूल फरमाए, हमारे रोज़े कबूल फरमाए, हमारा इफ्तार और सुहूर अल्लाह ताला हमसे कबूल फरमाए, हमारी तिलावतें कबूल फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।